दोस्तों मैं मोहम्मद राशिद बात करूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो भी हमको मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह कुल टोटल 2 कम 50 टेडी है मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान। माशाल्लाह सारी 4 सेल हैं। जिस मैंने भी लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। और इसमें ज़्यादातर गब्बन है और 2-2 3-3 माशाल्लाह बच्चे देते हैं। इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है। जिसमें गोट फार्मिंग करनी है माशाल्लाह ज़रूरत है इंशाल्लाह, और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है इसमें माशाल्लाह। 2 कम 50 टेडी है और 2 ब्रीडर माशाल्लाह वो अलग बांधे हुए हैं हमने, और सारी खूबसूरत है माशाल्लाह। इसमें ज़्यादातर गब्बर और तो भैया यार सारे यहाँ बने और भी बात। और ये चीज़ें चेक करें माशाल्लाह, लंबाई हाइट वेल ज़्यादातर गब्बर खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल भैया। और हमारे और मिक्स ना कर पर लिया आवन और ये माशाल्लाह देखें बिल्कुल खूबसूरत है बिल्कुल भैया हमारे हमने माशाल्लाह डबल हेडिंग में सारे बिल्कुल खूबसूरत हैं। जिसमें लेनी रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे माशाल्लाह। ये देखें सारी आमने हमने करें ब्रेडर बाल भन बगैर खराब करे ब्रेडर ने छोड़ने माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल अच्छे प्रिंट में माशाल्लाह सारी। ये देखें भैया फिर रोकते तोड़े नहीं माशाल्लाह। ये देखें बहुत ही प्यारे प्रिंट में माशाल्लाह सारी खड़ी हैं। माशाल्लाह देखें सारी एक कलर हैं बिल्कुल, चाल ढाल बिल्कुल ओके माशाल्लाह सारी खूबसूरत हैं बिल्कुल। एक से बढ़कर एक चीज़ है बिल्कुल नया भी है माशाल्लाह सारे। ये देखें माशाल्लाह।